हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप अपने डिवाइस को ब्लूटूथ डिवाइस को सैमसंग के फ़ोन में कनेक्ट कर रहे हो, स्पीकर कनेक्ट कर रखा है मैंने, और ऊपर आप देख सकते हो आइकन भी बना हुआ है, और अगर मैं सेटिंग में जाके दिखाऊं ब्लूटूथ की सेटिंग में तो वहाँ पे कनेक्टेड भी दिखा रहा है। देख सकते हो कनेक्टेड भी दिखा रहा है, पर अगर मैं कोई वीडियो प्ले कर रहा हूँ या कोई भी ऑडियो चला रहा हूँ होगा या फिर बहुत सारे आर्टिकल्स में पढ़ा होगा कि एक चल को अगर तो ये फ़ोन में से नहीं, तो ये फ़ोन में से आवाज़ आ रही है, इसमें से आवाज़ नहीं आ रही। यानी कि आवाज़ की दिक्कत मेरे को आ रही है कि फ़ोन में से आवाज़ आ रहा है, इसमें प्ले नहीं हो रहा। तो इस दिक्कत को ठीक कैसे करना है आइए जानते हैं। मैं फिर से आपको प्ले करके दिखाता हूँ। वायरल होना है, देख अगर उस सकते चल हो को बहुत मैं इसे दूर ले जाता हूँ, होना है तो YouTube के उस क्रिएटर को YouTube मैं इसको दूर ले जाता हूँ। एल्गोरिदम के बारे में अच्छी नॉलेज होना चाहिए और YouTube पर आपको हजार अब मैं अपना फ़ोन दूर ले जाता वीडियो हूँ। मिल जाएगी जहां पर ये बताया जाता है कि भाई साहब उन लोगों ने YouTube के एल्गोरिदम तो शायद आप समझ गए होंगे। अब इसको ठीक कैसे करना है बताता हूँ। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में ब्लूटूथ को बंद करना है The Bluetooth device is ready to pair. और दोबारा चालू करके कनेक्ट करने की कोशिश करनी है, और ये कनेक्ट हो The जाएगा। Bluetooth device is connected successfully. फिर आपको सेटिंग में जाना है, कनेक्शंस में जाना है और ब्लूटूथ सेटिंग में दोबारा जाना है। आपको यहाँ मिलेगा ब्लूटूथ डिवाइस के सामने यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं इसकी ब्राइटनेस थोड़ी कम कर लेता हूँ। सेटिंग ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर टच करते हैं आपको ऐसा पेज मिलेगा। देखिए, आपको ये सारे ऑप्शन चालू करने हैं। चालू कर दिया है, फिर आप चेक करिए आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। अगर आपकी दिक्कत ठीक नहीं होती है तो आपको बैक करना है, नीचे की तरफ जाइए, आपको मिलेगा जनरल मैनेजमेंट, इस पे आइए, आपको मिलेगा नीचे की तरफ रीसेट। चिंता ना करें, हम फ़ोन को रीसेट नहीं कर रहे हैं, आपको मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग। इस पे आइए, रीसेट सेटिंग पे टच करें, अपने फ़ोन का पैटर्न लॉक क्रिएट करें। ध्यान रखिएगा सेम पेज आना चाहिए, और आपको मिलेगा यहाँ पे, मैं फिर से पैटर्न लॉक बना देता हूँ, गलत हो गया। रीसेट पे आता है, रीसेट नेटवर्क सेटिंग लिखा है, इसे आप 2-3 बार कर दीजिए और इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और आपका The ब्लूटूथ Bluetooth device is ready to pair. और यहाँ पे आपका जो ब्लूटूथ की दिक्कत है वो ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ, दोबारा से मैं पेयर करता हूँ The Bluetooth device is connected successfully. और फिर से हम YouTube में जाते हैं और वीडियो को प्ले करते हैं। रहता है और कितनी बार चेंज हो सकता है इसकी भी कुछ संख्या वहां पे लिखी हुई है कि एक साल में 200 बार भी चेंज हो सकता है। तो आप देख सकते हैं कि अभी अच्छे से काम कर रहा है, और ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। मैंने जो वीडियो उसमें दिखाई है वो सिर्फ एजुकेशन के लिए मैंने बताया है, ताकि मैं प्रैक्टिकल करके बता सकूं, ताकि आपको अच्छे समझ में आ सके। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।